ये हमारी पीच बजी का चिक कितना बड़ा हो गया है। इसने गंदगी भी बहुत कर रखी है, बट कितना क्यूट लग रहा है। देख रहे हैं, येलो हेड आ रहा है इसका धीरे धीरे। अभी मैं निकाल के इसकी सफाई करूँगा मटके की, ताकि इसको दिक्कत ना हो। आजा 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 आ गया आ गया। ये देखिए गाइस, कितना बड़ा हो गया है। देख रहे हैं।